Good morning friends. Now today we are going to study controlling process. There are various steps in the controlling process. The first step is setting performance standards. Standards are the criteria against which actual performance would be measured. यह standards सबसे पहले हम planning process में set करते हैं ताकि हम अपने actual performance को इस standard के साथ compare कर सकें. So this standard should be clearly defined, understandable, attainable and realistic in nature. Standards can be set in quantitative and qualitative terms. यह point बहुत ही important है कि हम अपने standards को quantitative terms यानी numbers में decide कर सकते हैं या फिर qualitative terms में भी decide कर सकते हैं. Quantity जैसे कि the cost, the total production, the total sales, the total units manufactured by a worker. Qualitative terms जैसे motivational level, the services of organization, goodwill of an organization. Qualitative standards decide करते समय हमें कुछ ऐसे norms set करने चाहिए ताकि हम किसी organization या person का performance measure कर सके. जैसे motivational level of an employee may be very high or low. The services of an organization may be excellent, very good or average services. Now these standards can be set for every functional area. The functional area may be production, marketing, human resource management, finance and accounting. Now first we see production standards. There can be quantity, total quantity of the product, quality of the product, the total cost required, individual job means how many units a person can manufacture in a day, performance of the person, the worker may be excellent worker or average person. Now the marketing department, it can be the sales volume, the number of units you want to sell in a particular time period. Now the total sales expenses you are ready to do, advertising expenses, salesperson's performance means how many units a salesman should be able to sell in a day or in a particular time period. Now the human resource management, it could be labor relations, means the relation of the organization with the employees, it should be cordial relation. Then labor turnover, it is the rate at which employees leave the organization. So this rate should be very less, means employees should be satisfied with the organization. Labor absenteeism means for how many days labor prefer to remain absent from the job. So there should be rules and regulations. The employee should be healthy to avoid absentees. Then finance and accounting. Capital expenditure. How much amount you are ready to spend to purchase fixed assets, capital expenditure. Inventories, the stock of raw material you should keep in the factory. Flow of capital means the flow of fixed capital and the working capital changes. Then liquidity, how much cash you should have on an average in the organization. So these standards may be quantitative or qualitative for different functional areas in the organization. After setting standards in the first step, we move towards measurement of actual performance. Performance should be measured in objective and reliable manner by using techniques like personal observation. अब हमारा यह एक्चुअल वर्क का मेजरमेंट करेक्ट होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए, इसलिए सुपीरियर अपने सबॉर्डिनेट के परफॉर्मेंस को रेगुलरली ऑब्जर्व करते हैं. और सैंपल चेकिंग इज डन. सैंपल चेकिंग का मतलब होता है जैसे आपकी मदर ने वेजिटेबल कुक किया तो उसमें से केवल एक स्पून ही टेस्ट करेगी. That one spoon represents the entire vegetable prepared. So that is sample checking to see the performance. Measurement may require performance report. Superior timely अपने subordinate के लिए performance report भी prepare करते हैं ताकि उनके work, उनके improvement का measurement हो सके. और ratios like gross profit ratio, return on investment. यदि यह मेजरमेंट मनी से रिलेटेड है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड है,
तो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जैसे रेशियोज भी प्रिपेयर किए जाते हैं. इन स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन ईच यूनिट कैन बी चेक. स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्शन कम होता है, इसलिए हम ईच एंड एवरी यूनिट को चेक कर सकते हैं कि यह प्रॉपरली मैन्युफैक्चर हुई है या नहीं. बट इट इज नॉट पॉसिबल इन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन. इन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन सैंपल चेकिंग इज डन टू नो क्वालिटी एंड इफेक्टिव पीसेस इन अ बैच. इसलिए बिग ऑर्गेनाइजेशन में सैंपल चेकिंग की जाती है. 10,000 यूनिट्स में से केवल 10 यूनिट्स को ही चेक किया जाएगा या 1,000 यूनिट्स में से 10 यूनिट्स को ही चेक किया जाएगा. और ये 10 यूनिट्स को हम कहेंगे सैंपल चेकिंग. इसके बेसिस पर ही हम अपने टोटल प्रोडक्शन की क्वालिटी फाइंड आउट करेंगे और यह फाइंड आउट करेंगे कि इस टोटल प्रोडक्शन में कितना डिफेक्टिव गुड्स मैन्युफैक्चर हुआ है. सो दैट इज डन इन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन. अब यह मेजरमेंट कई बार टोटल वर्क कंप्लीट होने के बाद ही किया जाता है, लेकिन यदि ऑर्गेनाइजेशन चाहे तो ड्यूरिंग द वर्क भी अपने एम्प्लॉयज के वर्क को रेगुलरली मेजर कर सकती है ताकि वे उन्हें टाइमली गाइड करे, मोटिवेट करे, रिक्वायर्ड रिसोर्सेज प्रोवाइड करे. यदि जरूरत हो तो स्टैंडर्ड्स में ही कुछ चेंजेस भी करने पड़े. सो दैट इज मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस. नाउ आफ्टर दिस द थर्ड स्टेप इज कंपैरिजन ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड्स. अब हमने फर्स्ट टू स्टेप्स में जो वर्क किया है उसे थर्ड स्टेप में कंपेयर किया जाता है. इसका मतलब हमने जो स्टैंडर्ड्स प्लान किए हैं उसके साथ हम अपने एक्चुअल वर्क को कंपेयर करते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है. यदि कोई भी डिफरेंस नहीं है तो कंट्रोलिंग की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन यदि डिफरेंस है तो हमें आगे की स्टेप्स भी करनी होगी. सो सच कंपैरिजन रिवील्स डेविएशन बिटवीन द प्लान एंड एक्चुअल वर्क. कंपैरिजन इज इजी व्हेन स्टैंडर्ड्स आर क्वांटिटेटिव. जब हमारे स्टैंडर्ड्स और एक्चुअल यूनिट एक्चुअल वर्क की यूनिट सेम है या नंबर्स में है तब हमारा मेजरमेंट और हमारा कंपैरिजन इजी होता है. देन सब्जेक्टिव इवैल्यूएशन. लेकिन जब हमारी कंपैरिजन सब्जेक्ट से रिलेटेड हो तब यह डिफिकल्ट होता है. फॉर एग्जांपल किसी भी कंपटीशन में 2 या 3 जजेस होते हैं. सेम कैंडिडेट को एक जज ने 10 out of 10 दिए हैं, दूसरे जज ने 5 out of 10 दिए हैं, तीसरे जज ने 7 out of 10 दिए हैं. सो व्हाई इज देयर डिफरेंस इन द इवैल्यूएशन ऑफ 3 जजेस? बिकॉज इट इज सब्जेक्टिव इवैल्यूएशन. दिस इवैल्यूएशन डिफर्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. एक जज के लिए परफॉर्मेंस बेस्ट है, दूसरे लिए एवरेज है, तीसरे के लिए 50% ही वर्क किया गया है, 50% चेंजेस आर रिक्वायर्ड. सो इन सच सब्जेक्टिव इवैल्यूएशन मेजरमेंट कंपैरिजन इज डिफिकल्ट. थर्ड स्टेप में हमने एक्चुअल और स्टैंडर्ड वर्क के बीच में डिफरेंसेस कैलकुलेट किए. अब फोर्थ स्टेप में हम इन डेविएशंस को एनालाइज करेंगे कि इन डेविएशंस का रीजन क्या है. डिफेक्टिव स्टैंडर्ड्स, द इनएफिशिएंट वर्कर, डिफरेंस इन द कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल यूज्ड और चेंज इन एनवायरमेंटल फैक्टर्स. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड द डिफरेंसेस इन द एक्चुअल एंड द स्टैंडर्ड वर्क. Now, if you try to control everything, nothing can be controlled. So, management should decide some techniques, some systems, some areas which needs the observation and control first. And these areas are called critical point control and management by exception. Now, what is this critical point control? According to this control system, should focus on key result areas which are critical to the overall performance of an organization. हर organization में कुछ areas, कुछ functions बहुत ही important होते हैं, critical होते हैं, key होते हैं, यानी जिन्हें सबसे पहले observe और control करना चाहिए. यदि हमने ऐसा नहीं किया तो पूरी organization इससे affect होगी, profit इससे affect होगा. The examples of such selected strategic or key result activities like deviation in cost of labor. यदि labor cost increase होती है तो हमारा total production cost भी increase हो जाएगा. Means labor cost should
remain under control. In the same way, raw material, electricity, such working capital needs to be constant. Then machine and technology. यदि मशीन की कॉस्ट इंक्रीज होती है या मशीन हमारी खराब हो जाती है, इसका हमारा टोटल प्रोडक्शन भी हैम्पर हो जाएगा. यदि मार्केट में न्यू टेक्नोलॉजी आ जाती है या हमारे कॉम्पिटिटर्स न्यू टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, तो इससे हमारी ऑर्गेनाइजेशन का प्रॉफिट, हमारा क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट अफेक्ट होगा. सो दीज आर द की एरियाज विच नीड्स टू बी ऑब्जर्व एंड कंट्रोल्ड. फर्स्ट, इसके बजाय जैसे रिफ्रेशमेंट कॉस्ट है या पोस्टल चार्जेस है, इसमें यदि कोई इंक्रीमेंट हो भी गया तो वह इम्पॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वह हर समय नहीं होगा, वह आपके टोटल कॉस्ट को इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं करेगा. नाउ वी सी द सेकेंड प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट कंट्रोल, दैट इज मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन और कंट्रोल बाय एक्सेप्शन. According to this, manager should give attention to significant deviations which go beyond permissible limit. इसका मतलब managers को कुछ deviations accept करने चाहिए, minor deviation ignore करने चाहिए और major deviation को ही consider करना चाहिए. यदि managers सब कुछ control करना चाहेंगे तो कुछ भी control नहीं होगा. For example, acceptable range of labor cost 2%. इसका मतलब लेबर कॉस्ट में यदि 2% तक डेविएशन होते हैं, इंक्रीमेंट होते हैं, तो सुपरिंटेंडेंट को या फिर फोरमैन को चिंता करने की जरूरत नहीं है, वे प्रोडक्शन कंटिन्यू रख सकते हैं. लेकिन यदि लेबर कॉस्ट 2% से ज्यादा इंक्रीज होती है तो उन्हें फिर मिडल लेवल मैनेजर प्लांट सुपरिंटेंडेंट को इन्फॉर्म करना होगा. प्लांट सुपरिंटेंडेंट टॉप मैनेजर को इन्फॉर्म करेगा ताकि उन्हें कुछ ऐसे स्टेप्स लेनी होगी ताकि लेबर कॉस्ट कंट्रोल में रहे. नाउ द सेकंड एग्जांपल, एक्सेप्टेबल लीव्स ऑफ एम्प्लॉयज 12 डेज इन अ ईयर. हो सकता है ड्यूरिंग द ईयर आपके एम्प्लॉयज की तबीयत ठीक ना हो या उनके कुछ पर्सनल रीजंस हो जिससे उन्हें लीव लेनी पड़े. तो टोटल लीव्स इन अ ईयर 12 डेज कैन बी कंसिडर्ड एक्सेप्टेबल. लेकिन यदि एम्प्लॉय 12 डेज से ज्यादा लीव लेता है तो फिर मैनेजमेंट उसकी सैलरी कट करेगा. मीन्स टू लिमिट द लीव्स ऑफ एम्प्लॉयज अंडर कंट्रोल. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन और कंट्रोल बाय एक्सेप्शन. अब यदि मैनेजमेंट क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल और मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन या कंट्रोलिंग प्रिंसिपल्स फॉलो करता है तो उनके टाइम और एफर्ट सेम होंगे. अब वे अपना टाइम किसी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वर्क पर डिवोट कर सकते हैं, साथ ही अपने सबॉर्डिनेट्स को कुछ अथॉरिटी डेलीगेट कर सकते हैं जिससे सबॉर्डिनेट्स को मोटिवेशन मिलेगा. आई होप यू हैव अंडरस्टूड द फोर्थ पॉइंट, दैट इज एनालाइजिंग डेविएशन. नाउ वी सी द फिफ्थ स्टेप, दैट इज टेकिंग करेक्टिव एक्शंस. यदि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में डेविएशंस परमिसिबल लिमिट रेंज में है तो हमें करेक्टिव एक्शंस लेने की कोई जरूरत नहीं है. लेकिन यदि यह डेविएशंस हमारे एक्सेप्टेबल रेंज को क्रॉस करते हैं तो फिर हमें एक्शंस लेने की जरूरत है. करेक्ट स्टेप्स और एक्शंस आर रिक्वायर्ड व्हेन डेविएशंस गो बियॉन्ड परमिसिबल लिमिट. इसके लिए सबसे पहले हमें यह फाइंड आउट करना होगा कि इन डेविएशंस का रीजन क्या है. फॉर एग्जाम्पल, इफ इट इज लैक ऑफ स्किल ऑफ एम्प्लॉयज, हमारी ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्शन कम हो रहा है क्योंकि हमारे एम्प्लॉयज स्किल्ड नहीं है, तो मैनेजमेंट को अपने एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी होगी. द सेकेंड एग्जाम्पल, प्रोजेक्ट इज बिहाइंड शेड्यूल. यदि हमारा प्रोडक्शन स्लो हो रहा है तो फिर हमें न्यू एम्प्लॉयज लाने की, न्यू इक्विपमेंट इंस्टॉल करने की जरूरत है. दैट विल बी द करेक्ट स्टेप. नाउ थर्ड रीजन, डिफेक्टिव मटेरियल. यदि हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी नहीं है और उसका रीजन है डिफेक्टिव मटेरियल, तो हमें गुड क्वालिटी मटेरियल लाने की जरूरत है. द फोर्थ इज डिफेक्टिव मशीनरी. यदि मशीन में डिफेक्ट आ गया है तो फिर हमें करेक्टिव स्टेप में अपनी मशीन को रिपेयर करना होगा. द फिफ्थ, ऑब्सोलीट मशीन, यानी हमारी मशीन आउटडेटेड हो गई है तो हमें न्यू टेक्नोलॉजी वाली मशीन परचेज करने की जरूरत है. द सिक्स इज डिफेक्टिव प्रोसेस. यदि हमारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ही डिफेक्टिव है
यदि हमारी सर्विस प्रोवाइडिंग स्टेप्स ही डिफेक्टिव है तो हमें सबसे पहले अपनी स्टेप्स को प्रोसेस को करेक्ट करने की जरूरत है। नाउ सेवेंथ इज पुअर वर्किंग कंडीशन। हमारे वर्कर्स का प्रोडक्शन स्लो हो रहा है, अच्छी क्वालिटी का नहीं है क्योंकि वर्किंग कंडीशंस अच्छी नहीं है, तो हमें सबसे पहले अपनी वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव करना होगा। द नेक्स्ट इज लैक ऑफ मोटिवेशन। हमारे एम्प्लॉयज एफिशिएंट तो है लेकिन फिर भी प्रोडक्शन कम हो रहा है क्योंकि उनका मोटिवेशनल लेवल बहुत डाउन है, तो हमें अपने वर्कर्स को इंसेंटिव्स प्रोवाइड करने होंगे ताकि उनका मोटिवेशन बूस्टअप हो। नाउ वी सी वन एग्जांपल टू कवर ऑल द स्टेप्स ऑफ कंट्रोलिंग प्रोसेस। मान लीजिए किसी मैनेजमेंट ने यह स्टैंडर्ड डिसाइड किया कि वे अपने गुड्स 10,000 यूनिट्स इन अ मंथ सेल करेंगे। अब उन्होंने यही स्टैंडर्ड प्लान अपने सेल्स डिपार्टमेंट को दिया। सेल्स डिपार्टमेंट ने सेल्स करना शुरू किया। अब वे अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करेंगे। वे चाहे तो ड्यूरिंग द ईयर भी मेजर कर सकते हैं या फिर मंथ एंड होने के बाद मेजर करेंगे कि एक्चुअली उन्होंने कितने यूनिट सेल की। इसके बाद थर्ड स्टेप में वे अपने एक्चुअल सेल्स को स्टैंडर्ड सेल्स 10,000 यूनिट्स के साथ कंपेयर करेंगे। यदि उन्होंने एक्जैक्टली 10,000 यूनिट सेल कर दी तो कंट्रोलिंग टेक्निक्स को यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। यदि उन्होंने 10,000 यूनिट से ज्यादा सेल कर दी तब तो यह पॉजिटिव डेविएशन है, कंपनी के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन यदि सेल्स डिपार्टमेंट की सेल्स 10,000 यूनिट से कम हुई तब यह नेगेटिव डेविएशन है। फिर हमें फोर्थ स्टेप में यह फाइंड आउट करना होगा कि इस डेविएशन का रीजन क्या है, मीन्स एनालाइजिंग डेविएशन। कुछ मैनेजमेंट को एक्सेप्टेबल रेंज भी रखनी चाहिए, जैसे मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन दे हैव कैप 200 यूनिट्स एज एक्सेप्टेबल रेंज। यदि ऑर्गेनाइजेशन की सेल 9,800 हुई, 200 का डेविएशन है तो यह एक्सेप्टेबल है। लेकिन 200 यूनिट्स से ज्यादा डेविएशन है तो फिर हमें करेक्टिव एक्शन लेने की जरूरत है। मान लीजिए कि सेल्स बहुत ज्यादा कम हुई है तो अब मैनेजमेंट को यह फाइंड आउट करना होगा कि इस डेविएशन का रीजन क्या है, व्हाट इज द कॉज ऑफ डेविएशन। इट कैन बी लैक ऑफ स्किल ऑफ एम्प्लॉयज, इट कैन बी पुअर वर्किंग कंडीशन, लैक ऑफ मोटिवेशन और द डिफेक्टिव क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट इटसेल्फ। तो जो भी रीजन हो, मैनेजमेंट को यह रीजन आइडेंटिफाई करने के बाद कोई ना कोई करेक्टिव एक्शन लेनी चाहिए ताकि नेक्स्ट मंथ में उनकी सेल्स स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हो, लास्ट मंथ का भी यानी इस मंथ का भी जो डेविएशन है वो नेक्स्ट मंथ में कवर अप हो सके। सो मैनेजमेंट कैन टेक ऑल द स्टेप्स ऑफ कंट्रोलिंग प्रोसेस टू कंट्रोल देयर टारगेट सेल्स। I hope you have understood all the steps of controlling process. If you like this video, like, share and subscribe my channel. Thank you.